एक छोटी सी छींक ने किसी की जिंदगी ही बदल दी। एक लड़की ने जैसे ही जोर से छींका, उसकी स्पाइन का डिस्क फट गया और उसी वक्त एक नर्व वर्टेब्रा के बीच फंस गई। वो हिल भी नहीं पाई, बिल्कुल पैरालाइज्ड हो गई। डॉक्टर्स ने 3 सर्जरीज की, पर पेन इतना था कि उसे स्ट्रॉन्ग पेन किलर्स देने पड़े और उनके साइड इफेक्ट्स, हेल्यूसिनेशंस, उससे अजीब चीजें दिखने लगी। 2 साल तक वो सिर्फ बिस्तर पर थी। लेकिन फिर एक सर्जरी में डॉक्टर्स ने उसकी स्पाइन के अराउंड एक प्लास्टिक केज लगाया और मैजिक जैसे 1 हफ्ते के अंदर वो चलने लगी। तब से उसने कभी छींक नहीं रोकी।